ये लाइफ बोले तो ये भारी रोड पे ही गुजरती ना। अभी मेरी पूरी लाइफ 40 साल 35 साल 40 साल रोड पे ही चले गए। ये बात तो मैं मानूंगा आपकी, क्योंकि जैसे तुम लोग हैं और बिजनेस वाले लोग हैं, हाँ, ये दिन भर कितना भी काम करे तो रात में घर पे पहुंच जाते हैं बाल बच्चों में। बिल्कुल बिल्कुल। हम तो घूमते रहते रोड पे रात दिन और रात, कोई पता ही नहीं कहाँ सुबह कहाँ सवेरा हो कहाँ शाम हो। गाड़ी पे जो आदमी रहता ना, हाँ। उसका पूरा सिस्टम। अभी कल दिन भर हमको खाना नहीं मिला, अरे शाम को 5 बजे खाया हमने। होटल ही मिली नहीं, रास्ते में दिखी नहीं। जरा नए नए भी हम इस रोड पे। अरे